हेलो गाइस, वेलकम बैक फ्रेंड्स हमारे चैनल प्रेम राज ब्लॉग्स में। मैं आज आपको एक नया वीडियो दिखाने वाला हूँ रूबिक क्यूब के बारे में। रूबिक क्यूब कैसे बनता है और ये जो मेरा क्यूब बना है वो मेरा भाई बनाया है। तो ये वीडियो को आप ज़रूर देखें और इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को दबाएं जिससे मेरा आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आएगा। अब चलिए आज के वीडियो की ओर देखते हैं। हाँ तो फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए फ्रेंड्स। चलिए, थैंक यू देखने के लिए वीडियो।